गरीबों की आवाज़ मिशन ITI चौक विकासखंड बिशनपुरा जनपद कुशीनगर उत्तर प्रदेश। ये बड़ारागंज का वीडियो है जो कब्रस्तान के बगल में रामाकंद का ये शौचालय बना हुआ है। रामा शंकर का ये शौचालय बना हुआ है, आप देख सकते हैं। बने हुए कितना दिन हुआ भाई इसका? इस शौचालय बना हुआ कितना दिन हुआ? कितना डेट है? 19/8 का बना है। 19/8। आपको नहीं पता है? 3-4 महीना हो। अच्छा, आपका नाम क्या है? रामा शंकर। रामा शंकर। ये आपके नाम से बना हुआ है शौचालय? हमारे नाम से। इसमें इस्तेमाल किए हैं कि नहीं? इस्तेमाल नहीं कर। ये दरवाज़ा वो उसका अभी लगा नहीं, उसके पहले टूट चुका है, आप देख सकते हैं। ये रामाकांत शंकर जी, हाँ, रामा शंकर इनका नाम है। इनका शौचालय बना हुआ है, आप देख सकते हैं। और ये अभी टूट गया है, बना भी नहीं, इस्तेमाल भी नहीं हुआ है। और ये देख सकते हैं आप, इनका दरवाज़ा यहाँ रखा हुआ है, आपको हम दिखा रहे हैं। ये दरवाज़ा है जो अभी देखिए खदड़ चुका है, अभी इस्तेमाल भी नहीं हुआ है, टूट चुका है। आप बताइए, ऐसे ऐसे शौचालय बन रहे हैं। ये 12,000 का शौचालय, बताइए। इसका छप्पर भी अभी नहीं लगा, आप देख सकते हैं। अच्छा, इसका छप्पर भी निकल चुका है। नहीं, उतार के धैने जब भाई फाटल गिरल हो तब उतार के धैला बन। अच्छा, उतार के आप रख दिए किनारे? हाँ, माने कि पूरा रह जाए। अच्छा, हाँ। तो आप इसको इस्तेमाल किए कि नहीं शौचालय? अच्छा, गिरे भाई तो उतार के धो देनी पत्थर लगा। अच्छा, ये अपने आप गिर गया है? अपने आप गिरल बा। तो ये मजबूत बना नहीं था, इसका मतलब? सीमेंट नहीं था, हमारे सीमेंट बनौला बा। यानी आपके सीमेंट से बना हुआ है? हमारे सीमेंट से बना। ये प्रधान वगैरह नहीं लगा है? मिस्त्री नहीं का कहता मांग के लिया दे, वो मांग के लिया नहीं। अब अच्छा, सीमेंट भी भाई साहब इनका लगा हुआ है। बताइए, ये शौचालय बना हुआ है 12,000 का। ये मोदी जी, योगी जी घर घर जाकर ये बात करते हैं। आप इनके देखिए शौचालय, एक भी शौचालय सही नहीं बना है बड़ारागंज में, आप देख सकते हैं। अभी बना भी नहीं, इस्तेमाल भी नहीं हुआ, उसके पहले टूट चुका है, आप देख सकते हैं अच्छी तरह। इनका दरवाज़ा अलग है, छप्पर अलग हो गया है। ये है शौचालय। और इसका टंकी कहाँ है भाई? इसका टंकी, एक टंकी दिखाई दे रहा है, आप देखिएगा। दूसरा भी है उसके सामने, आप देख सकते हैं। ये टंकी एक आगे और एक आगे, दो टंकी है, आप देख सकते हैं। इससे अंदाज़ा लगाइए कि शौचालय में कितना घोटाला हो रहा है। जय हिंद, जय भारत।